इस प्लांट का बॉटनिकल नेम अबेलमोस्कस एस्कुलेंटस, इसे ओकरा भिंडी बोलते हैं और कस्तूरी भिंडी के नाम से जानते हैं, और इसे मस्क मैलो भी कहा जाता है। इसके सीड्स में बहुत अच्छी स्मेल आती है जो सोप्स, परफ्यूम, डिटर्जेंट में यूज़ किया जाता है। और इसकी लीव्स फीवर को रिड्यूस करने में भी हेल्पफुल होती है, लॉस ऑफ एपिटाइट में भी हेल्पफुल है इसकी। और ये बहुत रेयर प्लांट है, इसे कस्तूरी भिंडी भी बोलते हैं। और इसमें ब्राइट येलो कलर के फ्लावर निकलते हैं।